वेलकम बैक दोस्तों। तो दोस्तों, अब से इस क्लास से हम डिस्कस करने वाले हैं बेसिक कंप्यूटर की प्रॉब्लम। रेगुलरली आपके कंप्यूटर में जो प्रॉब्लम आती है उसका सॉल्यूशन मैं आपको इस क्लास में देने वाला हूं। तो यहाँ पे मैंने लिस्ट बनाई है 8 से 10 प्रॉब्लम की, तो हर एक प्रॉब्लम की अलग अलग क्लास हम अटेंड करेंगे। तो इस क्लास में मैं बात करने वाला हूँ कि अगर आपका कंप्यूटर चालू नहीं होता है तो वो प्रॉब्लम हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं, किस वजह से आपका कंप्यूटर ऑन नहीं हो पाता है। तो बेसिकली कंप्यूटर ऑन ना होने की बहुत सारी वजह हो सकती हैं। तो सबसे पहली जो वजह है वो होती है कि आपकी जो पावर सप्लाई है, पावर सप्लाई में कुछ प्रॉब्लम हो सकती है जिसकी वजह से आपके कंप्यूटर को पावर ही नहीं मिलती, इलेक्ट्रिसिटी ही नहीं पहुंचती है कि वो ऑन हो पाए। तो सबसे पहली वजह ये हो जाती है। और and जो दूसरी वजह होती है, अगर आपका पावर सप्लाई एकदम प्रॉपर काम कर रहा है तो जो सेकंड वजह हो सकती है इसकी, तो वो होता है कि आपके जो ओएस है, ओएस में कोई प्रॉब्लम हो सकती है जिसकी मदद से वो अच्छे से बूटअप नहीं हो पा रही है। तो ओएस की अगर आपके पीसी में कोई दिक्कत है तो डेफिनेटली आपके पीसी को एक बार फॉर्मेट कर दीजिए बैकअप लेके, देन आपकी जो ओएस की प्रॉब्लम है वो वहाँ पे दूर हो जाएगी। एंड अगर आपकी ओएस की भी प्रॉब्लम नहीं है, आपके जो पावर सप्लाई है वो भी बहुत अच्छी तरह से काम कर रहा है, तो क्या प्रॉब्लम हो सकती है? तो बेसिकली दोस्तों, ये तब प्रॉब्लम आती है जब आपका जो सीपीयू है उसमें डस्ट जमा हो जाती है। तो आपको करना क्या है, आपका जो कैबिनेट है, कैबिनेट को ओपन करना है। वहां पे आप देख सकते हैं कि बहुत टाइम से आपने उसे ओपन नहीं किया होगा तो बहुत सारी डस्ट है। तो एक बार पहले प्लग आउट कर दीजिए एंड वहां पे डस्ट क्लीन कर दीजिए, और आपकी जो रैम होगी, रैम को एक बार क्लीन करके लगा दीजिए। क्योंकि ये बेसिकली रैम में जो डस्ट आती है, आपका जो फैन है उसमें जो डस्ट आती है, उसकी वजह से ये प्रॉब्लम फेस आप कर सकते हैं कि आपका जो पीसी है वो स्टार्ट नहीं हो पा रहा है। तो एक बार ऐसा करके देखिए तो डेफिनेटली आपकी प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी आपकी कंप्यूटर चालू होने वाली प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो डेफिनेटली आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, मैं आपके लिए उसका एक सेपरेट अलग सॉल्यूशन लेके आऊंगा। तो चलिए, अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम आती है कि आपका पीसी चालू नहीं होता है तो डेफिनेटली ये ट्रिक को एक बार आप फॉलो करके देखिए।